नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कफड्रिल सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल के बारे में। इसका यूज क्या है, इसकी एमआरपी क्या है, हम आपको सब कुछ बताएंगे, इसके एडीआर भी बताएंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी दोस्तों, तो ये जो है वो है कफड्रिल कैप्सूल, जो कि सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल है। और इसमें अगर हम बात करें कंपनी की, तो ये जो है वो इंट्रास फार्मास्यूटिकल लिमिटेड का ब्रांड है। अगर हम बात करें इसके कंपोजिशन की, तो इसका जो कंपोजिशन है आप देख सकते हैं कि ये सॉफ्ट जिलेटिनस कैप्सूल है, क्योंकि एक हार्ड जिलेटिन कैप्सूल आता है, एक सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल आता है। तो ये सॉफ्ट जिलेटिन है। और अगर हम बात करें ईच जो सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल है उसमें डाइफेनहाइड्रामीन है, जो कि 25 mg है। और इसका अगर फार्मूलेशन की बात करें, तो इसका फार्मूलेशन है वो इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग किया गया है। जी हाँ दोस्तों, अगर हम बात करें इसमें पैकेट, तो इसमें आपको 10 कैप्सूल मिल जाएंगे। मीन्स ये आप एक डिब्बी है, इसके अंदर आपको 10 कैप्सूल मिल जाएंगे। अगर हम बात करें तो ये देखो आप, स्ट्रिप है जो वो कुछ इस टाइप से दिखता है। बहुत ही सुहावनी पैकिंग है। और जो इसमें साल्ट है वो है डाइफेनहाइड्रामीन। जी हाँ दोस्तों, डाइफेनहाइड्रामीन जो है वो फर्स्ट जनरेशन एंटी हिस्टामाइन होता है, जो कि H1 एंटागोनिस्ट है, यानी कि जो H1 रिसेप्टर है उसको जाके ब्लॉक करता है। क्योंकि ये क्या करता है, जो हिस्टामिन का सिक्रीशन हो रहा है उसको ब्लॉक कर देता है, जिससे क्या होती है, जो एलर्जिक रिएक्शन है वो रुक जाती है। मीन्स इसका यूज एज एंटी एलर्जिक किया जाता है। आप देख सकते हैं इसमें मेंशन भी किया गया है। ये देखो, इफेक्टिवली फॉर्म कफिंग, स्नीजिंग, रनी नोज, थ्रोट, शो थ्रोट। मीन्स इसमें आपको अगर खांसी है उसमें भी यूज करते हैं, छींके आती है उसमें यूज करते हैं, नाक बहती है तो उसमें भी डाइफेनहाइड्रामीन बहुत ही अच्छा वर्क करेगा, क्योंकि ये एक एंटीहिस्टामिनिक एजेंट है। और ये जो है डाइफेनहाइड्रामीन ए एज एंटी कोलिनर्जिक एक्टिविटी रखता है। मीन्स कोलिनर्जिक एक्टिविटी को ब्लॉक कर देता है। ये एंटी कोलिनर्जिक एक्टिविटी शो करता है। अब हम बात करते हैं जो कफड्रिल कैप्सूल है, इसका यूज किस किस कंडीशन में कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो यूज है वो है खुजली। जी हाँ दोस्तों, इसका यूज हम खुजली में कर सकते हैं। मीन्स जिन लोगों को स्किन में खुजली होती रहती है, तो वो लोग इसका यूज कर सकते हैं। और अगर हम बात करें सेकेंड यूज की, तो कॉमन कोल्ड, ये दोस्तों जिन लोगों को खांसी जुकाम है तो वो लोग भी इस कैप्सूल का यूज कर सकते हैं। जिनको रात में नींद नहीं आती है, मीन्स जिस कंडीशन को हम कहते हैं इंसोम्निया, ये इंसोम्निया को भी ट्रीट करती है, क्योंकि ये जो है डाइफेनहाइड्रामीन है जो वो एक सेडेटिव इफेक्ट शो करता है, यानी कि सेडेशन हो जाता है, जिसकी वजह से क्या है, नींद जो है वो अच्छी आती है। मोशन सिकनेस, जी हाँ, जिन लोगों को चक्कर आते हैं तो उस कंडीशन में भी ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है। और हम जान सकते हैं कि जो पार्किंसन डिजीज होती है तो उनमें ट्रिमर आते हैं। मीन्स उनकी जो बॉडी है वो हल्की सी वाइब्रेट करती रहती है। तो जो उस टाइप के जो ट्रिमर है, पार्किंसन डिजीज के जो सिम्टम्स हैं, उनको भी हम डाइफेनहाइड्रामीन से मिनिमाइज कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं, क्योंकि ये जो है डाइफेनहाइड्रामीन है, ये एंटीहिस्टामाइन है। मीन्स ये एंटी इमेटिक एक्टिविटी भी रखता है। मीन्स इसको हम वॉमिटिंग, मीन्स उल्टी और जी मिचलाने में भी इसको हम दे सकते हैं। और जो उल्टी है या जो जी मिचला रहा उल्टी जैसा मालूम पड़ता है, उसको हम इसकी हेल्प से मिनिमाइज कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके एडीआर कौन कौन से। तो इसका जो पहला एडीआर है वो इसके लेने से जो हार्ट रेट है वो इंक्रीज हो सकती है। मीन्स जो हाइपरटेंसिव एक्टिविटी है वो हो सकती है। सेकेंड है प्यूपिल डायलेशन, प्यूपिल जो है पुतली है वो फैल सकती है। और जो थर्ड है वो इसके ज्यादा यूज करने से कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है। अब हम बात करते हैं कंट्राइंडिकेशन की। तो इसको जो है प्रेगनेंसी एज ए लैक्टेटिक वुमेन है, मीन्स जो मदर्स बेबी को मिल्क का मतलब दुग्ध पान कराती हैं, तो वो लोग जो हैं इसको नहीं यूज कर सकते प्रेगनेंसी और लैक्टेटिंग वुमेन में। पूरी तरीके से ये कंट्रा इंडिकेटेड है। अगर हम बात करें इसकी एमआरपी की, तो जो एमआरपी है इसकी है 35 रुपये। आपको 35 रुपये में स्टिम मिल जाएगा।
तो दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए इंडियन फार्मा टेक।